A very warm good morning to all my dear students. How are you all? I think you all are fine. Okay. Now today we start our new lesson. Lesson number 18. It's tenses. What are the tenses, students? Tenses are the words that indicate the time of an action. टेंसेस क्या होता है? टेंसेस वो वर्ड्स होते हैं जो कि हमें टाइम बताते हैं किसी एक्शन का. ठीक है, हमारे सेंटेंस में जो एक्शन वर्ड होता है उसका टाइम जो हमें बताते हैं, दे आर कॉल्ड टेंसेस. नाउ आई विल शो यू अ वीडियो. ठीक है, नाउ स्टूडेंट्स लुक एट दिस वीडियो, बी केयरफुली. ओके, indicates the time of action or an event. Verbs in simple present tense indicate habits and general truths. In this case, the verb simply ends with s or es. For example, Jimmy plays in the garden. In this sentence, the verb plays indicates an action in present which is going on. Verbs in simple past tense indicate actions that happened in the past. In this case, the verb simply ends with ed. For example, Jimmy played in the garden. In this sentence, the verb played indicates an action in past which is completed. Verbs in simple future tense indicate an action that will happen in the future. In this case, the verb simply begins with will. For example, Jimmy will be playing in the garden. In this sentence, the verb will be playing indicates an action in future which has not started. Now, let us see a few more examples. Sun rises from the east. Here, the verb rises indicates an action in present which is going on. Jimmy planted beautiful saplings in the park. Here the verb planted indicates an action in past which is completed. Jimmy will eat pizza after playing. Here the verb will eat indicates an action in future which has not started. Emily, hope this information helped. Yes, can we now go and play with Jimmy and other kids? Let's go. So now student, in this video we show the correct forms of verb. Okay, in a present, पास्ट, फ्यूचर. हमने पास्ट में क्या देखा, सॉरी हमने प्रेजेंट में क्या देखा, पास्ट में क्या देखा एंड फ्यूचर में हमने क्या देखा, ये हमने इस वीडियो में देखा. ठीक है, एमिली ने क्या कहा था कि वो रॉन्ग सेंटेंस बोल रही थी कि उसको खेलने जाना था, तो उसने प्लेड ईडी का यूज़ कर लिया था जो कि वो पास्ट में चली गई थी. सो नाउ स्टूडेंट्स, अब मैं आपको बताती हूँ सिंपल प्रेजेंट टेंस. स्टूडेंट्स, टेंस हैविंग थ्री पार्ट्स, टेंसेस के थ्री पार्ट्स होते हैं, इट्स प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर. ओके, एवरी प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस, फ्यूचर टेंस हैव फोर पार्ट्स. प्रेजेंट टेंस के फोर पार्ट्स होते हैं, पास्ट टेंस के फोर पार्ट्स होते हैं एंड फ्यूचर टेंस के भी फोर पार्ट्स होते हैं. बट
In your class 2, you having only 3 tenses, okay? It's a simple present, simple past, simple future, ठीक है? पहले हम simple present tense के बारे में पढ़ते हैं. What is the simple present tense? The simple present tense resemble the base verb. ये एक base verb को resemble करता है, but we add. लेकिन हम इसमें add क्या करते हैं? हमारे जो simple present tense होता है, इसमें जो verb होती है, हम verb में S and ES का यूज करते हैं, ठीक है? When the subject is in the third person, जब आपका subject third person में आ जाता है, तो हम उसमें S और ES का यूज करते हैं, जैसे कि आपके देखेंगे singular person singular में, ठीक है? हमने देखा example में I do. I कौन है बच्चा? I is a first person. I क्या है? First person है, ठीक है? He is a third person. He कौन सा person है? Third person. Third person जब हमारे पास आता है, तो हम ES, हमने DO, do के साथ ES को add कर दिया है. ये बन गया आपका, he does. Okay students, now we come in a simple past tense. So now students, we see the tenses, okay? Tenses, present, past, future. हमने 3 tenses देखे, present में जो आज आपके साथ हो रहा है, ठीक है? Past, जो आपके साथ कल हो चुका है. Future, जो आपके साथ अभी होना बाकी है, ठीक है? भविष्यकाल जिसको हम कहते हैं, हिंदी में हम future tense को क्या कहते हैं? भविष्यकाल. हिंदी में हम पास्ट टेंस को क्या कहते हैं? भूतकाल, जो हो चुका है, ठीक है? प्रेजेंट टेंस जो प्रेजेंट है, आज है. स्टूडेंट्स, जब आपकी अटेंडेंस लगाई जाती है क्लासेस में, जब अटेंडेंस आपसे अटेंडेंस के लिए बोला जाता है, ठीक है ना, जब आपकी टीचर आपका नेम लेती है, तो आप क्या बोलते हो? प्रेजेंट मैम, ठीक है? आप वहां पर हो. प्रेजेंट मींस होना, जो हमारे साथ उसी समय हो रहा है. दिस इज कॉल्ड प्रेजेंट टेंस, ठीक है? पास्ट टेंस क्या होता है? जो हमारे साथ हो चुका है, ठीक है? जैसे मैंने खाना खा लिया है, ठीक है? मैं खेल चुका हूं, ठीक है? ये आता है आपका पास्ट टेंस में. फ्यूचर टेंस में आपका क्या आता है? जो अभी होगा. मैं होमवर्क करने के बाद खेलूंगा, मैं मार्केट से आने के बाद खाना खाऊंगा, ठीक है? अभी उसने वो काम नहीं किया है, लेकिन वो अभी करेगा उसको, ठीक है? उसका काम फिनिश नहीं हुआ है, ठीक है? पास्ट में हम वर्क को फिनिश कर चुके होते हैं, और प्रेजेंट में हम वर्क कर रहे होते हैं, ठीक है? देखिए, हम सिंपल प्रेजेंट टेंस एंड सिंपल पास्ट टेंस एंड सिंपल फ्यूचर टेंस को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे. स्टूडेंट्स, हम देखते हैं कि सिंपल प्रेजेंट टेंस में हमारे पास जो वर्ब होती है फर्स्ट पर्सन में, तो आपकी सेम वर्ब लगेगी, लेकिन अगर थर्ड पर्सन में वर्ब आ रही है, जैसे ही, शी, इट, ये किस में आएंगे? आपके थर्ड पर्सन में आएंगे. थर्ड पर्सन में जब ये आते हैं, तो हम वर्ब के साथ क्या यूज करते हैं? ES का यूज करते हैं, ठीक है? जैसे कि हमने फर्स्ट पर्सन में देखा आई डू, एंड वही शब्द हमने थर्ड पर्सन में देखा ही डज, ठीक है? तो हम वर्ब के साथ क्या ऐड कर रहे हैं? एस और ई एस का यूज करते हैं वर्ब के साथ, वो भी थर्ड पर्सन में, ठीक है? नाउ वी कम इन द सिंपल पास्ट टेंस. सिंपल पास्ट टेंस में हम वर्ब के साथ ई डी का ऐड करते हैं, ठीक है? ई डी, द चिल्ड्रंस जम्प्ड इनटू द रिवर. जम्प्ड, प्लेड, ठीक है, वॉक, ये सब क्या है? सिंपल पास्ट टेंस की वर्ब्स हैं, ठीक है? अभी आप आगे आपको वर्ब देखने के भी मिलेंगी, ठीक है स्टूडेंट्स? नाउ इन कम इन द फ्यूचर टेंस. फ्यूचर, सिंपल फ्यूचर टेंस में हम क्या देखते हैं? सिंपल फ्यूचर टेंस में हम हमेशा अपनी बेस वर्ब से पहले विल एंड शैल का यूज करते हैं, ठीक है? वी यूज विल एंड शैल बिफोर आर वर्ब. अपनी वर्ब से पहले विल और शैल का यूज करते हैं. तो स्टूडेंट्स, हम जब भी देखेंगे आपका जब प्रेजेंट टेंस है, ई एस और ई एस वर्ब में लगा है, तो इट मीन्स that it is a present tense, ठीक है? अगर हम past tense में देखते हैं, तो past tense में जब आपका verb के साथ ed use होता है, तो ed जहां पर use होता है jumped, played, ठीक है, तो वो आपकी past tense होती है. इसमें आपका जो verb है, आपका जो कार्य है, वो हो चुका होता है, ठीक है? Now come in the simple future tense. Future tense को हम will और shall से identify करेंगे. हमारी verb से पहले अगर will and shall का use हो रहा है, it means that it is a future tense, okay? Like that, I show you the example. I will watch
टेलीविज़न आफ्टर कंप्लीट माय होमवर्क. मैं टेलीविज़न तभी देखूंगा जब मैं अपना होमवर्क कंप्लीट कर लूंगा. ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये आपका सिंपल प्रेजेंट, सिंपल पास्ट एंड सिंपल फ्यूचर टेंस है. अभी जो मैंने आपको स्टोरी दिखाई थी, स्टोरी में क्या देखा था कि स्टोरी में जो गर्ल थी वो क्या बोल रही थी कि मुझे जैमी के साथ खेलने जाना है, आई वॉन्ट टू प्लेड विद जैमी, लेकिन उसने प्लेड का यूज़ किया तो इट इज़ रॉन्ग सेंटेंस. ठीक है, तो वहाँ पर उसको टेंसेस के बारे में सिखाया गया, उसको टेंसेस नहीं पता था. टेंसेस क्या होते हैं हमारे, टेंसेस आर द वर्ड्स दैट इंडिकेट द टाइम ऑफ एन एक्शन. ठीक है, हमारा जो एक्शन वर्ब है, हमारा जो काम करने की का जो टाइम है, उस टाइम को शो करता है टेंसेस. ठीक है, ये टाइम आपका थ्री टाइप्स में शो होता है. प्रेजेंट जब शो होगा तो इट मींस दैट वो हो रहा है, ठीक है, उस समय पे चल रहा है वो काम. पास जब टाइम होता है तो वो काम हो चुका होता है. ठीक है, नाउ इट यही वर्क जब आपका फ्यूचर में चला जाता है तो वो अभी हुआ नहीं होता है, वो होना बाकी होता है. ठीक है, दिस आर कॉल्ड द टेंसेस. नाउ स्टूडेंट्स, एट लास्ट आई एम गिविंग यू द वर्ब. वर्ब की मैंने आपको फॉर्म्स दी हैं, यू हैव टू बी लर्न दीज फॉर्म्स. ये आपको लर्न करनी है, लिस्ट ऑफ वर्ब. लर्न एंड राइट द लिस्ट ऑफ वर्ब्स. ये जो वर्ब्स हैं ये आपको लर्न भी करनी है एंड आपकी नोटबुक में भी लिखनी है. दीज आर द प्रेजेंट एंड प्रेजेंट से कैसे करके हम इन्हें पास्ट में चेंज करेंगे वो भी मैंने आपको बताया है. देखिए स्टूडेंट्स, कुछ वर्ब्स कैसी होती हैं, ईडी लगाने से चेंज हो जाती हैं, लेकिन कुछ वर्ब्स ऐसी होती है जिन्हें कि हमें पूरा चेंज करना होता है. दे आर कॉल्ड इरेगुलर वर्ब्स. ठीक है, देखो एडवाइस, एडवाइस में हमने ईडी लगाया, एडवाइज्ड. ठीक है, नाउ सेकंड इज एलो, एलो में हमने ईडी ज्वाइन कर दिया, एलो. ठीक है, बिलो, तो बिलो. टेक, टेक का क्या हो जाएगा पास्ट में, टुक. राइट, राइट का पास्ट में हो जाएगा आपका रोड. ड्रिंक, ड्रिंक का पास फॉर्म हो जाएगा आपका ड्रैंक. ठीक है, गो, गो का पासवर्ड हो जाता है वेंट. गेट, गेट का पास्ट में हो जाता है गॉट. मेक, मेक का पास्ट आपका चला जाएगा मेड. स्विम, स्वैम. ईट, एट. गिव, गेव. स्पीक, स्पोकन. थ्रो, थ्रू. राइट, रोट. दीज आर द फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स जो कि आपकी प्रेजेंट से किस तरीके से पास्ट में चेंज हो जाती हैं. ठीक है स्टूडेंट्स, नाउ स्टूडेंट्स कम टू आवर वर्कशीट. वर्कशीट में मैंने आपको आज ओनली वन क्वेश्चन जो है आपको दिया है जो कि आपको आपकी बुक में करना है. ठीक है, वो आपका एक्सरसाइज 48 है जो आपको आपके पेज नंबर 46 एंड 47 में मिलेगा. दिस इज़ योर एक्सरसाइज, एक्सरसाइज नंबर 48. ये वर्ब सिर्फ आपको बुक में ही करना है. ये जो वर्क है ये सिर्फ आप बुक में करोगे. पिक आउट द वर्ब्स इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस. आपको वर्ब बाहर निकालनी है बाय अंडरलाइनिंग. वर्ब में अंडरलाइन करोगे एंड देन आइडेंटिफाई विच टेंस दे आर इन. और आपको आइडेंटिफाई करना है कि जो वर्ब है वो कौन से टेंस की है. ठीक है, राइट दैम इन अ स्पेस प्रोवाइड एज डन इन द एग्जाम्पल. आपको एक एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल में आपको बताया हुआ है. देखो हमारे पास, मैंने क्या बोला था, एस ई एस जहाँ पे वर्ब के साथ ऐड होती है. वर्ब क्या है, क्रिया. ठीक है, उसके साथ जहाँ पर भी ऐड हो रही है वो आपका प्रेजेंट टेंस होता है. आफ्टर दैट विल, शैल जहाँ पे यूज़ हो रहे हैं देज आर कॉल्ड फ्यूचर टेंस. एंड ई डी जहाँ पे यूज़ होता है वो आपका पास्ट टेंस होता है. ठीक है, तो नाउ हम देखते हैं फर्स्ट वर्ड जो हमारा है, शी नेवर प्रिपेयर्स हर लेसन वेल. यहाँ पे क्रिया क्या है, वर्ब क्या है, प्रिपेयर्स. प्रिपेयर्स में क्या लगा है, ई एस. ठीक है, तो हमने पहले वर्ब को अंडरलाइन करना है. वर्ब को मैंने अंडरलाइन कर दिया प्रिपेयर्स एंड देन राइट हियर प्रेजेंट टेंस क्योंकि यहाँ पे वर्ब में ई एस का एड हुआ है. ठीक है, तो इट इज अ प्रेजेंट टेंस. नाउ सेकेंड वर्ड, ही विल मिस द ट्रेन. विल, ठीक है, हमारा मिस, मिस क्या है आपकी वर्ब है, तो मिस से पहले क्या यूज हो रहा है, विल यूज हो रहा है. तो हमने विल मिस को अंडरलाइन करना है एंड राइट हियर फ्यूचर टेंस. ओके, द सन सेट्स इन द वेस्ट. सन सेट्स हो गया वेस्ट में. ठीक है, सेट्स यहाँ पे जो वर्ब है हमारे पास वो क्या है, सेट्स है. ठीक है स्टूडेंट्स,
टेंसेस को आइडेंटिफाई करने के लिए पहले आपको वर्ब आनी चाहिए। वर्ब क्या होती है? हमारी क्रिया, जो काम करने का एक्शन वर्ड, एक्शन वर्ड जो होता है वो आपका वर्ब कहलाता है। तो सेट्स इज अ वर्ब, ठीक है, और एस यूज हुआ है तो इट इज कॉल्ड अ प्रेजेंट टेंस, ठीक है, वो क्या है आपका प्रेजेंट टेंस। फोर्थ, आई शैल बी प्लेज्ड टू हेल्प हर, ठीक है, प्लेज्ड ई डी का यूज हो रहा है सो इट इज अ पास्ट टेंस। नाउ फिफ्थ नंबर, मोहन वॉन द प्राइज, मोहन ने प्राइज वॉन किया है, ठीक है। देखो ये विन, विन का सेकेंड फॉर्म है, विन का पास्ट फॉर्म है वॉन, ठीक है, ये इरेगुलर वर्ब है इसलिए यहाँ पे स्पेलिंग चेंज हो जाती है। इरेगुलर वर्ब में हमेशा स्पेलिंग्स आपकी चेंज हो जाती है, और जो रेगुलर वर्ब्स होती हैं उसमें ई डी एस वगैरह यूज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो विन है, विन का पूरा स्पेलिंग चेंज हो गया है, वॉन यहाँ पे आ गया है, दैट्स वाई इट इज़ अ पास्ट टेंस, ठीक है। नाउ नेक्स्ट इज सिक्स, द ट्रेन रन्स ऑन द रेल्स, ठीक है, रन्स दौड़ना, दिस इज अ वर्ड, यहाँ पे एस का यूज हो रहा है सो दैट्स वाई इट इज अ प्रेजेंट टेंस। सेवेंथ नंबर, द डॉग बार्क्ड एट द बैगर, बैगर पे भौंका था डॉग, ठीक है, बार्क्ड ई डी का यूज हो रहा है दैट्स वाई इट इज अ, इट इज ऑल्सो पास्ट टेंस, ये क्या है पास्ट टेंस है। नंबर एट, शी रोट अ लेटर टू हर मदर, उसने अपनी मदर के लिए लेटर लिखा, ठीक है, वो लिख लिया लेटर, उसने लिख दिया, रोट, ठीक है, रोट क्या है राइट की सेकेंड फॉर्म है, ठीक है, राइट का पास्ट फॉर्म क्या आता है रोट, ठीक है, इट इज ऑल्सो अ इरेगुलर वर्ब, ठीक है, जिसके कारण यहाँ पे राइट का पूरा स्पेलिंग चेंज हो गया है और ये रोट लिखा गया है यहाँ पे, ठीक है, दैट्स वाई इट इज अ पास्ट टेंस, ये भी क्या है पास्ट टेंस है। Now our next sentence is, he will stay here for a week, will stay, will क्या है, will, we know that will or shall come in the future tense, so will stay, stay will, ये verb है आपकी future tense की, ठीक है। नंबर 10, द क्लॉक टेल्स अस द टाइम, घड़ी हमें टाइम बताती है, टेल्स एस यूज हो रहा है दैट्स वाई इट इज अ प्रेजेंट टेंस, ये क्या है एक प्रेजेंट टेंस है। नंबर 11, द पुलिस मैन रन आफ्टर द थीफ, रन, देखो हमारी जो रन की स्पेलिंग होती है आर यू एन रन होती है, तो ये भी एक इरेगुलर वर्ब है जिसके कारण इसका जो पूरा का पूरा स्पेलिंग है वो चेंज हो चुका है, आर ए एन रन आ चुका है, तो ये क्या है पास्ट टेंस है स्टूडेंट्स, ठीक है। नंबर 12, वी वेंट फॉर अ वॉक यस्टरडे, हम कहाँ गए थे, वेंट, यहाँ पे देखो वेंट लगा है, वेंट क्या है जाना, कल गए थे हम वॉक पे, ठीक है, वेंट यहाँ पे आ गया है तो ये किसका सेकेंड फॉर्म है गो का, ये गो की सेकेंड फॉर्म है दैट्स वाई यहाँ पे वेंट को मैंने अंडरलाइन कर दिया है और ये हमारा है पास्ट टेंस, ठीक है। नंबर 13, दिस चेयर कॉस्ट मी 40 रुपीज, कॉस्ट मी, ठीक है, कॉस्ट मी ये जो है आपकी वर्ब है और ये प्रेजेंट टेंस है। नंबर 14, दे विल कम हेयर टुमारो, विल कम, विल का यूज हो रहा है तो विल कम ये आपकी वर्ब है और ये फ्यूचर टेंस है। नंबर 15, ही गेट्स अप एट 6 o'clock, वो 6 o'clock पर उठता है, ठीक है, गेट्स, गेट्स एस यूज हो रहा है सो दैट्स वाई इट इज़ अ प्रेजेंट टेंस, ठीक है। नाउ स्टूडेंट्स, अब मैं आपको एक बार फिर से समझा देती हूँ आपका प्रेजेंट पास्ट एंड फ्यूचर। स्टूडेंट्स देखो यहाँ पे 3 ब्लॉक्स बने हैं, ए बी सी, यहाँ पे देखो अनिल राइट्स वेल, अनिल रोट वेल, अनिल विल राइट वेल, ठीक है, यहाँ पे अनिल ने लिखा, अनिल रोट वेल, अनिल अच्छा लिखता है, अनिल विल राइट वेल, अनिल अच्छा लिखेगा, ठीक है, यहाँ पे वो अभी लिख रहा है, यहाँ पे उसने सेकंड में क्या है उसने लिख लिया है, ठीक है, एंड थर्ड इज विल राइट, वो लिखेगा, ठीक है, दिस इज अ प्रेजेंट, वो लिख रहा है, दिस इज अ पास्ट, उसने लिख दिया है, एंड दिस इज अ फ्यूचर, वो लिखेगा। आई वर्क हार्ड, मैंने वर्क हार्ड किया, आई वर्कड हार्ड, मैंने वर्क हार्ड किया था, आई शेल वर्क हार्ड, मैं वर्क हार्ड करूँगा, दीज आर द 3 टेंसेस, ठीक है।
नंबर थ्री में हम देखते हैं द सन शाइन्स ब्राइटली. सन बहुत ही ब्राइटली शाइन कर रहा है. द सन सोन ब्राइटली. सोन कहाँ पर आ गया, वो ब्राइटली था. ठीक है, द सन विल शाइन ब्राइटली. सन ब्राइटली शाइन करेगा. ठीक है, तो द वर्ब, जो वर्ब है यहाँ पे राइट, वर्क, शाइन्स इन ग्रुप ए डिनोट द एक्शन विच इज डन इन द प्रेजेंट टाइम, जो कि प्रेजेंट टाइम में हो रही हैं. दीज वर्ब्स आर सेड टू बी इन द प्रेजेंट टेंस. ठीक है, सो दैट वी मीन्स टेंस मीन्स टाइम. टेंस मीन्स क्या है, टाइम, समय. द वर्ब रूट वर्कड सून इन अ ग्रुप बी डिनोट द एक्शन वर्ब विच वॉज डन इन द पास्ट टेंस. जो वर्ब वर्ब है आपकी सेक्शन बी में जो वर्ब दिखाई गई हैं, रोट, वर्कड, शोन, ये क्या है, ये शो कर रही है कि काम हो चुका है. डन, डन का मतलब हो चुका है. ठीक है, ये जो वर्क आपका डन हो जाता है, दीज आर कम इन पास्ट टेंस. ये किस में आ जाती है, पास्ट टेंस में. इसीलिए हम इसको किस से इंडिकेट करते हैं, पास्ट टेंस से. ठीक है, द वर्ब विल राइट शेल वर्क विल शाइन जो ग्रुप सी में है, ये भी आपको एक्शन वर्ड शो कर रही हैं जो कि टेक प्लेस होंगी, जो अब होंगी, अभी तक हुई नहीं है या फिर हो नहीं रही हैं, लेकिन वो फ्यूचर में होंगी. दैट्स वाई इट इज़ कॉल्ड एन अ फ्यूचर टेंस. इसलिए हम इनको क्या कहते हैं, फ्यूचर टेंस. ठीक है स्टूडेंट्स, दस देयर आर थ्री मेन टेंसेज. जो टेंसेज हैं वो थ्री मेन हैं. इट्स इज अ प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस एंड फ्यूचर टेंस. तीनों टेंसेज मैंने आपको समझा दिए हैं और एक वीडियो क्लिप भी मैंने आपको शो करी है, जिससे कि आप बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे कि आपकी जो टेंसेज हैं, प्रेजेंट टेंस में काम चल रहा होता है, पास्ट टेंस में आपका वर्क फिनिश हो चुका होता है, एंड फ्यूचर टेंस में आपका वर्क हो रहा होता है, होगा, अभी हुआ नहीं है, वो अभी आगे होगा. ठीक है, सो नाउ स्टूडेंट्स, इन आवर नेक्स्ट जूम क्लास ऑन वेडनसडे आई विल अगेन एक्सप्लेनिंग यू अबाउट द टेंसेस. मैं आपको आपकी जो जूम क्लास है उसमें टेंसेस के बारे में दोबारा से एक्सप्लेन करूँगी. सो आप सभी को टेंसेस को प्रिपेयर करना है, अच्छे से इसको अंडरस्टैंड करना है. ठीक है, जिससे कि मैं जो भी क्वेश्चनिंग आपसे पुट आउट करूँ, आप उसका मुझे रिप्लाई अच्छा दो. ठीक है स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव टू बी अंडरस्टूड दिस वीडियो वेल. इट विल बी हेल्प यू टू डू योर वर्कशीट. बाय एंड टेक केयर. Till the next video.